तो आज मैं अपने 5 कबूतरों को एक साथ उड़ाने वाला हूँ और सबसे पहले मैं अपने 5 कबूतरों को एक एक करके लोफ्ट से बाहर निकाल लेता हूँ। 5 कबूतरों को बाहर निकालने के बाद मैं इन्हें उड़ा देता हूँ और हमारे 5 कबूतर भी काफी अच्छे से उड़ रहे थे। तभी मेरा